अगर आपको वाइल्ड स्टोरीज पसंद हैं तो ये आपके लिए है। जंगल लाइफ हमेशा शांतिपूर्ण नहीं होती, कभी कभी ये प्योर सर्वाइवल होती है। चलो इसमें डूबते हैं। घने जंगल में हर दिन सर्वाइवल के लिए एक लड़ाई है। हिरण चरता है, हर आवाज पर अलर्ट रहता है। अचानक एक प्रेडेटर अंधेरे से स्टॉकिंग करता है, शांत, धैर्यवान, डेडली। एक पल में चेस शुरू हो जाती है। हिरण अपनी जान बचाने के लिए दौड़ता है, डॉजिंग करता है, लीपिंग करता है, भागने के लिए डेस्परेट है। कभी कभी वो लकी होता है, कभी नहीं। ये नेचर की रियलिटी है, रॉ, वाइल्ड और थ्रिलिंग।